कफ कोल्ड खांसी होने पर कौन सा प्राणायाम करना चाहिए, इसी के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूं। क्योंकि जिनको कफ कोल्ड खांसी होती है तो उनमें से बहुत से पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होता है कि कौन सा प्राणायाम करना चाहिए। इसलिए आज मैं आपको इसके बारे में काफी अच्छे से बताऊंगा, जिससे आप सभी इसके बारे में अच्छे से जान पाए। जिनको भी कफ कोल्ड खांसी होती है तो उनको सिर्फ भस्त्रिका प्राणायाम करना चाहिए, या कहें तो डीप ब्रीदिंग प्राणायाम करना चाहिए, जिसके बारे में आज मैंने आपको काफी अच्छे से बताया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आपका कोई भी रोग है तो आप अपने रोगों के बारे में जरूर कंसल्ट कीजिए।